सर्दी और खांसी के मुख्य कारण ठंड, धूल और वायरस है। शरीर का तापमान अचानक गिरने या धूल या वायरस के संपर्क में आने से सर्दी और खांसी होने की संभावना बढ़ जाती है। कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली वाले लोगों को सर्दी और खांसी का खतरा अधिक होता है। सर्दी और खांसी के लिए कई प्रभावी घरेलू उपचार उपलब्ध हैं। अदरक की चाय, शहद और हल्दी का मिश्रण और तुलसी के पत्तों का सेवन सर्दी और खांसी में राहत प्रदान करते हैं। ये उपाय गले की खराश को कम करने, बलगम को ढीला करने और श्वसन मार्ग को साफ करने में मदद करते हैं। स्वस्थ रहने के लिए गर्म पानी पीना एक महत्वपूर्ण आदत है। ठंड से बचाव और पर्याप्त नींद लेना सर्दी, खांसी से बचने के लिए आवश्यक है। स्वस्थ भोजन करना प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद करता है।